बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पोएम होम एंड लव, घर और मोहब्बत। पोएम नेम होम एंड लव, पोएट नेम रॉबर्ट विलियम सर्विस। पेज 89। होम एंड लव, घर और मोहब्बत। जस्ट होम एंड लव, द वर्ड्स आर स्मॉल। सिर्फ घर और मोहब्बत, अल्फाज छोटे हैं। फोर लिटल लेटर्स अन टू ईच, हर एक में चार छोटे छोटे हरूफ हैं। एंड येट यू विल नॉट फाइंड इन ऑल, और फिर भी आपको न मिलेंगे सारे। द वाइड एंड ग्रेशियस रेंज ऑफ स्पीच, वसी और ज़्यादा जुबान के अल्फाज के ज़हीरे। टू मोर सो टेंडरली कम्प्लीट, दो ऐसे जो इतनी नरमी से मुकम्मल है। व्हेन एंजल टॉक्स इन हेवन अबाउ, जब फरिश्ते आसमान में बातें करेंगे। आई एम श्योर, मुझे यकीन है। दे हैव नो वर्ड्स मोर स्वीट, कि उनके पास भी इनसे ज़्यादा मीठे अल्फाज नहीं होंगे। दैन होम एंड लव, घर और मोहब्बत के अलावा। स्टैंजा नंबर टू। जस्ट होम एंड लव, इट्स हार्ड टू गेस, सिर्फ घर और मोहब्बत, ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। विच ऑफ द टू वर बेस्ट टू गैन, के इन में से किसी एक को पाना बेहतर है। होम विदाउट लव इज बाइटनेस, घर मोहब्बत के अलावा तलखी है, सही नहीं होता। लव विदाउट होम इज ऑफन पेन, और घर मोहब्बत घर के अलावा तकलीफ दे होता है। नो ईच अलोन विल सेल्डम टू, नहीं अकेला हर कोई काम आता है। सम हो दे ट्रेवल हैंड एंड ग्लोव, किसी न किसी अंदाज में ये दोनों एक दूसरे से मिले हुए हैं। इफ़ यू विन वन यू मस्ट हैव टू, अगर तुम इन में से एक जीत लेते हो तो तुम्हारे पास दूसरा होना लाजमी है। बोथ होम एंड लव, दोनों घर और मोहब्बत। स्टैंजा नंबर थर्ड। एंड इफ़ यू हैव बोथ विल देम, आई एम श्योर, एंड इफ़ यू हैव बोथ, अगर आपके पास ये दोनों हो, विल देन आई एम श्योर, फिर मुझे यकीन है। यू आर टू सिंग द होल डे लॉन्ग, तो फिर तुम सारा दिन गुनगुनाते रहोगे। इट डजंट मैटर इफ़ यू आर पुअर, ये कोई मानी नहीं रखता, हत्ता कि तुम गरीब क्यों ना हो। विद दीज टू मेक डिवाइन योर सॉन्ग, तो तुम्हारे गाने में एक वादानियत सी होगी। एंड सो आई प्रेसफुली रिपीट, फिर मैं तारीफाना अंदाज में ये दोहराता हूँ। विन एंजल्स टॉक इन हीवन अबव, कि जब ऊपर आसमान में फरिश्ते बातें करते होंगे। दे आर नो वर्ड्स मोर सैम्पली स्वीट, कि उनके पास इन अल्फाजों के अलावा सबसे ज़्यादा स्वीट अल्फाज, मीठे अल्फाज कुछ नहीं होंगे। दैन होम एंड लव, घर और मोहब्बत के अलावा। समरी ऑफ द पोएम, द पोएम इज अबाउट द टू वर्ड्स होम एंड लव। ये समरी दो अल्फाजों के मुताबिक है, एक है घर और दूसरा मोहब्बत। विच आर ऑल दो जस्ट टू वर्ड्स बट दे आर द मोस्ट जेंटल एंड कम्प्लीट। द पोएट सेज दैट द वर्ड्स होम एंड लव आर द वर्ड्स विच आर इंस्पायरेबल एंड स्वीटेस्ट वर्ड। द पोएट सेज दैट विदाउट द प्रेजेंस ऑफ लव इन द होम, होम इज बेटर प्लेस and a place and without the presence of home, love is a pain. Both of them are incomplete and not enough without each other. When a person has both home and love, even if he is poor, he feels happy. He sings the song of gratitude to God and always thanks him. Shayar in poem mein kehta hai ki jab kisi ke baad के पास घर और मोहब्बत हो तो वो दुनिया का सबसे खुशकिस्मत बंदा होगा, जिसके पास घर और मोहब्बत मुयस्सर हो या मौजूद हो। स्टेंजा नंबर वन, पहला स्टेंजा। जस्ट होम एंड लव, द वर्ड्स आर स्मॉल, फोर लिटल लेटर्स इन टू ईच, एंड येट यू विल नॉट फाइंड इन ऑल द वाइड एंड ग्रेशियस रेंज ऑफ स्पीच। टू more so tenderly incomplete, when angels talk in heaven above, I'm sure they have no words more sweet than home and love. Poet ka naam hai Robert Will William Service,
एंड द राइमिंग स्कीम ऑफ द पोएम इज ए बी सी डी Stanza has been taken from the poem Home and Love and written by Mr. Robert William Service. In the first stanza, the poet explained the true meaning and importance of the true meaning of home and love. If you have both home and love, you must sing the whole day long. Even if you are poor, it doesn't mean or doesn't matter. But with home and love, you must sing divine song, song of gratitude of God. So repeated the verse when angels talk in heaven. There are no sweeter words than home and love. Stanza number two. Just home and love, it's hard to guess which of the two were best to gain. Home without love is bitterness. Love without home is often fan. No, each alone. Will seldom do. Somehow they travel hand and glove. And if you win one, you must have two, both home and love. Stanza number two. Reference to contest. The stanza has been taken from the poem Home and Love and written by William Service. In second stanza, the poet says home and love are so inseparable that it is hard to decide which of the two is best. Love without home is bitterness, and home without love is pain. Each alone is never enough. Somehow they are always together. If you gain love, you should also have home, and if you gain home, you should also have love. You must have both together. Third stanza. And if you have both, well, I'm sure you ought to sing the whole day long. It doesn't matter if you are poor. With these to make divine your song. And so I pressfully, repeat. When angels talk in heaven above, there are no words more simply sweet than home and love. In the third stanza, the poet expresses that if you have both home and love, you must sing the whole day long. Even if you are poor, it doesn't matter. But with home and love, you must sing divine song. Song of gratitude to song. Gratitude means thanks to God that you are very lucky that you have both home and love. So repeated the verse when angels talk in heaven. दोबारा ये बात आ जाती है कि जब भी फरिश्ते आसमान में बात करते होंगे तो उनके पास मेरे ख्याल से होम घर और मोहब्बत के अलावा और कोई मीठी चीज़ नहीं होगी. Talk in heaven that there is no sweeter words than home and love. कि उनके पास भी घर और मोहब्बत के अलावा जिक्र करने के लिए कोई और मीठी चीज़ नहीं होगी.